आज का वर्दान, रोहाप और रहम के गोण द्वारा विश्व नव निर्मान करने वाले विश्व कल्यानकारी भवल आये इस वर्दान का स्वरूप बने आउं शाद्य जैसे बगीचे में हर पुश्व की सुगन्ध है बिलकुल वैसे इस रिष्टी रोपे बगीचे में मुझा आत्मारों पे पुश्व में सुख शाते आनंध प्रेम पवत्रता ख्यान और शक्तियों के खुश्वू समाहित है मैं सुस करें ब्रुगुटी के बीच चमकती होई रुहू को और इमर्च करें उन सब इश्वरिये गुणों को जो अनाधिकाल में मेरे अंतर में पूर्ण रोप से समाहित थे सर्विश्वरिये गुणा जो विभेन कर्मों और जन्मों की पर्दों के बीच देहे अभिमान के संस्कारों के नीचे कहीं मर्च हो गए थे स्वयामा इस रिष्टेरों पे बगीचे के बागवान के समक्ष आते ही पुना इमार्च हो गए है मैं सुसकरे आंतर करू हाब को देहभान की मिट्टी से उपरामा संपोर्णा सत्य स्वरों पको ये रोहानी खुश्पों खुद गुण सागर ने मुझे ब्रदान की है शिर्पाबा मेरे आंतरिक सर्वसु शब्द शक्तियों को अपनी शक्ति शाने के रणों से पन्हा जागरित कर रहे है मेरी चमक और रोहानी खुश्पों बढ़ती जा रही है सर्व इश्वरिये स्वमानों की मैं मास्टर बन रही हो विश्व कल्यानकारी परवात्मा की संतान मैं मास्टर विश्व कल्यानकारी हो बाबा ने मचे अपने समान उधार मुरत आधार मुरत बनाया है दुखियों को सुखी करने की अप्राप्तात्माओं को प्राप्तियों से भरपूर करने की जम्यवारी दी है मैं सूस करें इस बेहत की जम्यवारी को और इमर्च करें आंतरक रहम दिल की भावना को सक्षी होकर मैं सूस करें संपोण विश्वकी आत्माओं की दयानिय स्थिती को रपने अंतर की शक्तियों से अशांत आत्माओं को शांती का दान देते जाएं मुझा आत्माओं से निकलते प्रेम खुशियों की तरंगे ये सकारात्मक ओर्चा आत्माओं के अंतर की नकारात्मक भावनाओं को समाप्त कर रही है उन्हें शक्ति शांति आंतरिक खुशी सच्चे प्रेम का अनुभव करा रही है मेरा अंतरिक रोहाब ये रहम दिल की भावना मेरे हर कर्म को सुखदाई कल्यानकारी बना रही है मैं मुख से कोई भी शब्द बोलने से पुर्व अंतर मुखी हो रहम और रुहाब के बैलंस से उचारण करती हो नसुस करे इस शक्ती स्वरूप को जुमचे शिव बाबा के सर्व गुणों को सर्वात्माओं में बिखेरने का माध्यम बना रही है पुरानी दुनिया को विकारी दुनिया को अपवित्र दुनिया को नवीन निर्विकारी पवित्र बनाने के निमित बना रही है ओमचे आड़ ऑ़ ओक के विकारी भी कंप तकिन के एंड़े अवे विकार अपवशद्र आड़िंया